चिंटू पिंटू कैसे हो? हम बहुत बढ़िया है, तुम कैसे हो? मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। ओके, और ये कौन है? ये तो हमारा छगन है और ये तो हमारा मगन है। वाह, और इन तीनों के पास तो बहुत ही खिलौने हैं। चलो इसको खिलौना दे देते हैं तीनों को। ये तीनों तो खुश हो गए हैं। और ये तो कौन है? चलो इन चारों को हम थोड़ा थोड़ा कौन खिला लेते हैं। चलो चलो चलो, इसका तो पेट भर गया है और ये तो सो गया। चल चल तू उठ जा यार, तेरे को सोना नहीं है यार। और ये क्या है? ये तो चिंटू पिंटू की मम्मी है और ये तो सोई हुई है, तो उसको हम सोने देते हैं, उसको हम डिस्टर्ब नहीं करेंगे। और ये क्या है? ये तो दूध है। चलो हम इन दोनों को दूध पिला लेते हैं। चलो चलो चलो, इन दोनों ने तो दूध पी लिया है। और ये है बस। चलो हम बस को चलाते हैं इधर। ओ हल्क साहब, कैसे हो? मैं बहुत ही बढ़िया हूँ, तुम कैसे हो? मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। और ये क्या है? ओ ये तो कैप्टन अमेरिका है। चलो हम इसको चलाते हैं। कौन है? ये तो डमरू वाली है। चलो अब इसकी चाबी को थोड़ी फीट कर लेते हैं। और ये देखो, ये तो बहुत ही बढ़िया बजा रही है। वाह, और ये देखो, ये तो डोरेमोन है। चलो हम डोरेमोन की चाबी को भी फीट कर देते हैं। चलो चलो चलो, डोरेमोन की हमने चाबी को फीट कर दिया है। और ये भी बहुत ही बढ़िया बजा रहा है। वाह, और ये कौन है? ये तो बेबी डॉल है। और बेबी डॉल तो बहुत ही बढ़िया लग रही है और उसके पास तो सोडा भी है। चलो हम बेबी डॉल को थोड़ी सोडा पिला लेते हैं। ये लो, थोड़ी सोडा पी लो। वाह, और ये कौन है? ये है शेर साहब। और शेर साहब तो बाइक पे बैठे हुए। चलो हम इसको चलाते हैं। वाह, और ये देखो पुलिस वाले भैया, ओ तुम अपने चले जाओ, अपने पुलिस स्टेशन पे जाओ, जल्दी जाओ जल्दी। वाह, ये तो अपने पुलिस स्टेशन पे चले गए हैं। और ये तो कैप्टन अमेरिका है, तो इसको भी हम उसके घर पे जाने देते हैं। चलो चलो चलो, तो इसी बात पर आप वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक बाय।